अभी तुम लोग सब अपना अपना क्यूब देखोगे 10 सेकंड तक, और जब मैं स्टार्ट कहूँगा तो बनाना स्टार्ट करोगे। और जैसे मैं स्टार्ट कहूँगा सर जो है स्टार्ट की बटन पर क्लिक कर देंगे। स्टार्ट। सही है, सही नहीं, स्टॉप नहीं करना है। जिस लड़के का हो जाएगा वो फौरन खड़े होकर बताएगा कि हो गया, और जैसे ही जिसका हो जाएगा लैब पर क्लिक कर देना, वो चालू रहेगा। लैब क्लिक करो सर, हो गया। लैब क्लिक करो सर फिर से। वो तुम्हारी गलती है। हो गया, एक और लैब। किसका हुआ? ये इसका हुआ। 4 लैब होना चाहिए था। हो गया सर। एक और लैब। रईस हाई स्कूल में 23 मार्च सन 2023 को रूबिक क्यूब्स का मुकाबला रखा गया, जिसमें 5वीं जमात के तमाम डिवीजन से कुल 20 बच्चों ने हिस्सा लिया। मुकाबला 3 राउंड पर रखा गया और आखिर में तीनों राउंड के कुल वक्त का मयानिया निकाला गया और अव्वल, दुवम और सुवम इनाम से तलबा को नवाजा गया। हो गया एक का। रूबिक क्यूब की मश्क से तलबा की ज़हनी आजमाइश होती है, मंतिकी सलाहियत उजागर होती है, तज्जिया करने की सलाहियत परवान चढ़ती है। इसके अलावा और भी कई फ़ायदे हैं जो इंशाअल्लाह हम एक दूसरे वीडियो में बताएंगे। तो चलिए अब हम देखते हैं कि अव्वल, दुवम और सुवम कौन कौन से तलबा आए हैं तीनों वक्त का मयानिया निकालने के बाद।